आज हम जानेंगे कफ के इलाज के लिए एक अच्छा काढ़ा बनाने का तरीका। सामग्री: अदरक बारीक कटा हुआ 1 टेबलस्पून, तुलसी पत्तियां 5-6, पुदीना पत्तियां 10-12, अजवाइन 1 छोटी चम्मच, लौंग 2, तज छोटा टुकड़ा, नमक स्वाद अनुसार, पानी 2 कप, हल्दी 1 चुटकी। बनाने का तरीका: एक पतीले में पानी डालें और उसमें अदरक, तुलसी पत्तियां, पुदीना पत्तियां, लौंग, तज, नमक, हल्दी और अजवाइन डालें। इसे मध्यम आंच पर 8-10 मिनट तक उबालें। फिर इसे छानकर गरम गरम पिएं। यह काढ़ा कफ को दूर करता है और आपको स्वस्थ रहने में सहायक होता है।